हेलो एवरीवन, तो स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब वीडियो में। तो यदि आप भी अपने लिए कॉमेडी वीडियो या फिर फनी वीडियो वगैरह बनाते हैं तो आप पहले इस आवाज़ को सुनिए। Emmanuel, are you telling me the truth? तो इस तरह के फनी साउंड इफेक्ट वगैरह आप आसानी से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं, वो बिना किसी चार्ज के। तो आइए मैं आपको बताता हूँ कि आप इसे कैसे डाउनलोड कर सकते हैं, और इसे आप अपनी वीडियो में यूज करेंगे तो आपको यूट्यूब की तरफ से किसी भी तरह का कॉपीराइट वगैरह नहीं मिलने वाला है। तो चलिए मैं इसे आपको डाउनलोड करने का तरीका बताता हूँ। तो सिंपल सा आप लोगों को इस साउंड इफेक्ट वगैरह को डाउनलोड करने के लिए आपको अपने प्ले स्टोर में आ जाना है। प्ले स्टोर में आने के बाद आपको एक एप्लीकेशन है, उसे सर्च करना है। सिंपल सा यहाँ पे मैं आपको सर्च पे क्लिक करता हूँ। यहाँ पे सर्च बार पे टाइप करके आपको यहाँ पे सर्च करना है नीजीरिया, NIGERIA। यहाँ पे देख सकते हैं नीजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट, ये वाला आ गया यहाँ पे अपने आप। तो इसे आपको सर्च करना है। जैसे आप इसे सर्च करेंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे कि ये मेरे में पहले से ही डाउनलोड है। आपको ये वाला डाउनलोड करना है, नीजीरिया कॉमेडी साउंड इफेक्ट। इसे डाउनलोड करने के बाद आपको सीधा वीडियो कट कर दे रहा हूँ। कट करने के बाद यहाँ पे मैं अपने स्क्रीन रिकॉर्डिंग पे यहाँ पे ये वाला एप्लीकेशन था, तो इसे मैं ओपन करके दिखाता हूँ। ओपन करने के बाद आप यहाँ पे देख सकते हैं कि बहुत सारा है। यहाँ पे आपको एक दो प्ले करके दिखा दे रहा हूँ। Yeah, like for yeah, you got it. They give me. Iresia, stop they play. तो देख सकते हैं कि इस तरह का आपको साउंड इफेक्ट वगैरह बहुत सारा मिल जाएगा, जिसको आप अपने वीडियो में यूज कर सकते हैं, और जिससे आपको किसी भी तरह का कॉपीराइट वगैरह नहीं मिलने वाला है यूट्यूब की तरफ से। देख सकते हैं कि यहाँ पे आपको डाउनलोड का ऑप्शन दिखाई दे रहा है। इसे आप डाउनलोड पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड सक्सेसफुली हो चुका है, और इसे यहाँ पे डिसमिस कर देना है और अपने आपको फाइल में आ जाना है। म्यूजिक के फाइल में आ जाइएगा। जैसे म्यूजिक के फाइल में आइएगा तो वहाँ पे आपको ये दिख जाएगा। ये मेरे में अननोन इफेक्ट में साउंड इफेक्ट में आ गया। यहाँ पे देख सकते हैं मैं डाउनलोड करके रखा हुआ हूँ। ये तो ये आपको मैं प्ले करके दिखा दिया। आप इस तरह से आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं। तो इस तरह से आप इसे फनी साउंड इफेक्ट वगैरह बहुत सारा आसानी से डाउनलोड कर सकते हैं, और आप इसे अपने वीडियो में यूज करेंगे तो आपको किसी भी तरह का यूट्यूब से किसी भी प्रकार का कॉपीराइट वगैरह नहीं आने वाला है। तो आई होप ये जानकारी आप लोगों को अच्छी लगी होगी। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि आप लोगों के लिए मैं इस तरह का वीडियो रेगुलर अपने यूट्यूब चैनल पर लाता रहता हूँ। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।